हेलो फ्रेंड्स। सो लाइक एज यू नो दिस इज़ विंटर। ये विंटर चल रही है जिसमें आपके अलेक्जेंड्रियन बेबी पैरट्स आते हैं। आपने भी काफ़ी सारे लोग लाए होंगे मेरी तरह। सो अगर आपके पैरट को लाइक लूज मोशन हो रहे हैं, लिक्विड फ्लूइड आ रहा है काफ़ी ज़्यादा उनको, और वो बहुत अनईजी फील कर रहे हैं, कुछ खा नहीं रहे, आपसे खाना मांग नहीं रहे, ये 2 या 1.5 महीने के बच्चे हैं, तो अगर वो ठीक से खाना नहीं खा रहे हैं, डाइजेशन उनका हो नहीं रहा है, अगर पॉटी अगर सही आ रही है तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। ये आप कैसे देंगे? उनको 2 ड्रॉप दे सकते हैं सुबह शाम खाने के बाद। अगर खाना नहीं खा रहे हैं तो वैसे भी दे सकते हैं आप उनको। और ये आप कैसे दे सकते हैं? अपने हैंड फीडिंग मिक्सचर जो आपके पास है, जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ पेट्स लाइफ का, तो आप उसमें मिक्स कर सकते हैं 2 ड्रॉप। 2 ड्रॉप भी आप ऐसे यूज़ करिएगा कि जैसे आप छोटी सी कटोरी में पानी डाला, गर्म पानी डाला, उसमें हैंड फीडिंग फार्मूला 50-50 यूज़ किया, मतलब 1 चम्मच हैंड फीडिंग फार्मूला, थोड़ा सा पानी, और इसमें 2 ड्रॉप मिलाइए और उनको अगर आप फीड कराएंगे तो मेनली क्या करते हैं, इनका एंजाइम्स देते हैं उनको। ये जो हमारे बॉडी में एंजाइम्स होते हैं, जो हमारे लाइक सलाइवा में एंजाइम्स होते हैं डाइजेशन के लिए, वो उनको देता है, तो उनका फूड इजीली डाइजेस्ट हो जाता है और इजी रहता है उनको। ये तो हो गया वाला डाइजेशन में। अगर उनको लूज मोशन हो रहे हैं, मतलब कि बहुत ज़्यादा लूज मोशन हो रहे हैं, कुछ खा नहीं रहे हैं, वो जैसे पहले आप हाथ से खिलाते थे तो आते थे आपके पास खाने के लिए, लेकिन अब नहीं आ रहे हैं वो, तो आप उनको ये मेडिसिन दे सकते हैं। ये ये आप बेबीज़ के लिए होती है, ये आप उनको भी दे सकते हैं। मैं आपको प्राइस दिखा दे रहा हूँ इसका। 40 रुपीज़ की पड़ी थी मुझे। इसका नाम है नॉर मेट्रोजल। सेम ये पैकिंग की आएगी, ड्रॉपर से आप पिला सकते हो इसको। और ये वाली जो पड़ी थी मुझे 95 रुपीज़ की पड़ी थी डिस्काउंट के बाद। ये 2 मेडिसिन आप रख सकते हो हमेशा, बहुत इजीली आपको किसी भी स्टोर में मिल जाएगी। ये है आपको लूज मोशन के लिए, ये है आपको इजी डाइजेशन के लिए। आप नॉर्मली भी खिला सकते हो उनको, दे सकते हो उनको फूड के साथ। अगर अलेक्जेंड्रियन पैरट है, रॉ पैरट्स हैं आपके पास, तो उनको ये ईजी रहता है डाइजेशन करने के लिए, हेल्प करता है, क्योंकि उनकी स्टेज पे एंजाइम्स बन रहे होते हैं। मैं भी अपने पैरट्स को देता हूँ। तो और बाकी कोई इशू हो तो आप बताइए अपने कमेंट सेक्शन में। सब्सक्राइब प्लीज़ करिए। आई एम बिल्डिंग ए न्यू लाइक growing channel for you. Please like, subscribe, share. Have a nice day. Bye.